में छे आ एक बात बताओ गड़देवा केस के तोर भाई कौन है लंगड़ा या वो रमलखन साहब बेटा कहिए एले आ ओकरे खाता ओकरे मोबाइल पर रुपया भेजल गेल रहे खोल देना कोई आया ओकरे आज मैं और मम्मी बैठे हुए थे है ना। मैंने मम्मी जी से पूछा कि मम्मी जी मैं इतना बड़ा कब होऊंगा जो मैं आपसे बिना पूछे बाहर जा सकता हूँ, कुछ भी मन में वो कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। फिर क्या बोला मम्मी? मम्मी जी ने जो बोला ना वो मेरे दिल को छू गई। क्या बोला? मम्मी जी ने बोला कि इतना बड़ा तेरा बाप भी नहीं होया कभी।